गाइस, आज हम लोग आपको समझ आता है यार, जिंदगी में बहुत जगह पे जा रहे हैं। आज हम लोग जा रहे हैं झारखंड की वादियों में। पेट्रोल अब जा रहे हैं। हाँ ये पूरा ट्रैफिक है, पूरा जाम हो चुका है, पूरा बहुत ट्रैफिक है गाइस। आज ये रोड पे ट्रैफिक होता ही है ऐसे भी। देखिए आगे ब्रेकअप जा रहा है, ब्रेकअप अभी मत। गाड़ी चलाते हैं आप? अरे हम नहीं चला रहे हैं, साला रोड ही बवासीर है, पूरा गाड़ी का शौकर बैठ गया लगता है। आवाज नहीं दे रहा होगा मेरा। थोड़ा कटिंग वटिंग मारो दोस्त। नहीं दोस्त, बस बोल रहे हैं थोड़ा सा लहराओ गाड़ी को। पता चला लहराने चक्कर में उधर तुम लहरा गए, इधर हम लहरा गए। ऐसा बात नहीं है, तो ब्लॉग बना रहा है। अभी हम लोग गोड़िया पर पहुँच रहे हैं। यहाँ से रिंग रोड पकड़ना है, फिर जोना फॉल की ओर। आवाज़ सुनाई दे रहा होगा हमको, तो कंफर्म नहीं लग रहा है, देखा जाएगा। इधर जाना है तो इंडिकेटर माइन रखता है रोड। अबे आईना नहीं रहता है तो हमको अजीब लगता है चलाने। अरे आईना से बाद राइडर वाला फील नहीं आएगा, ब्रो बात ही नहीं। हाँ बात ही क्या, राइडर वाला फील आना है तो आईना उन्हें लाना पड़ता है। राइडर है लेकिन गाड़ी चला सकता है बिना आईना का दोस्त। हाँ ये बात तो सही। बहुत धूल उड़ रहा है। सिगड़ी के लिए तुम्हारी क्लास से मिल के ही आएंगे उसके बाद। अभी हम लोग यहाँ रिंग रोड तक पहुँच गए हैं। अब यहाँ से राइट जाना है शायद जोना फॉल के लिए। ये रुका डैम, अभी हम रुका डैम के तरफ से गुजर रहे हैं। यहाँ की झारखंड की वादियों का हम लोग को मजा दिला रहे हैं। वाह क्या सीन है। हमारे राइडर विकास कुमार अच्छा लगेगा। और ये हमारे दूसरे राइडर अल्फ्यूज पकला, जो कि अभी पूरा फोटो शूट कर आ रहे हैं। और ये फोटोग्राफर हमारे बिमल। अभी नहीं आया, ऐसा कैसे तो हो सकता है। पूरा लुक आ रहा है।
सिलीगुड़ी वाली माल तरफ फिदा हो जाएगी भाई।